कभी कभी लाइफ इतनी मुश्किल लगती है कि लगता है सब छोड़ देना चाहिए। मेहनत करते करते थक जाते हैं, रिजल्ट्स नहीं मिलते और हर दिन एक जैसा लगने लगता है। लेकिन उस वक्त एक बात याद रखना, हो सकता है तुम उस चीज के बहुत करीब हो जिसके लिए तुमने कभी दुआ मांगी थी। हो सकता है जो प्रोग्रेस तुम्हें दिख नहीं रही वो अंदर ही अंदर हो रही है। हर सफर में एक ऐसा मोड़ आता है जहाँ सबसे ज्यादा लोग हार मान लेते हैं, लेकिन वही मोड़ अक्सर मंजिल के सबसे करीब भी होता है। इसलिए थोड़ा और सब्र रखो, थोड़ा और मेहनत करो, थोड़ा और यकीन रखो।